दोस्तों यह बंदा 50 साल पुरानी तिजोरी को रिस्टोर करके दिखाने वाला है। इस तिजोरी में बहुत ही जंग भी लग चुका होता है। तो पहले तो यहाँ पर इसको अच्छी तरीके पेट्रोल की मदद से साफ करने लगता है। पेट्रोल की मदद से साफ करने के बाद में इसके बाकी पार्टों को यह मशीन की मदद से खोल लेता है और इसके अंदर का डिजाइन भी आप देख सकते हो कितना प्यारा बन के तैयार हो चुका है। और अब इसके ऊपर कलर करने लगता है। कलर करने के बाद में देखो भाई सारे पार्टों को अच्छे तरीके से जोड़ने लगता है। जोड़ने के बाद में जो बाकी पार्ट थे उनको अच्छी तरीके से बंदा शाइनिंग करने लगता है। उन्हें शाइनिंग कर रहा है। हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अब देखो हमारे पार्ट लगभग बन के तैयार हो चुके हैं और इनको अच्छी तरीके से जोड़ने के बाद हमारी तिजोरी बिल्कुल बन के तैयार हो चुके हैं। आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।